तेरा तो गेम बचाना पड़ेगा। चलो भाई देखो अपने क्या करना। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। नानजी भाई अभी आएगा रोड पे। No, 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 no. चलो भाई देखो अपने क्या करना। कैसा लगा मेरा मजाक? क्या हुआ? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। नानजी भाई अभी आएगा रोड पे। No, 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 no. उसके बाद ना आप खुद मुझे बोलोगे कि बेटा तुझे मेरी कसम है, तुझे दुनिया पे राज करना है। हेलो अभी मजा आएगा हाँ ना पापा, मैं क्या कहता अभी ना मैं गया था, हाँ सुभाष नगर गया था। अच्छा हाँ KGF 2 देखी मैंने। तो आप मुझे बोल रहे थे ना बड़े होके क्या बनना चाहता है, क्या करना चाहता है लाइफ में। आप बोल रहे थे ना बड़े होके क्या बनोगे, बड़ा होकर क्या करोगे। तो मुझे ना आज समझ आ गया मैं क्या करना चाहता हूँ बड़ा होकर। मैं ना चाहता हूँ दुनिया पे राज करना चाहता हूँ। हाँ रॉकी की तरह राज करना चाहता हूँ। मतलब अपनी ये जो दुनिया है ना, ये पूरी संतुलित मेरी होगी और मैं अकेला इसका CEO। जो मालिक होता है ना वो मैं हूँगा। हाँ कितने टाइम में कर लूँगा? मेरे को कितना समय लगेगा अगर मैं करना चाहूँ तो ये सब? पूरी दुनिया में राज करना चाहूँ तो कितना टाइम लग जाएगा मुझे? 300-400 साल। 300-400 साल में हो जाएगा ये काम? हाँ तो कोई बात नहीं, लगा दूंगा इतना टाइम। तो करना क्या होगा मुझे? जॉब करनी होगी इसके लिए। कोई बात नहीं, मैं राज नहीं करूंगा पापा। मैं दूसरी मूवी देखूंगा, फिर कुछ सीखूंगा, उसके बाद वो कर लूंगा मैं। कितने शानदार विचार रखते हैं।